नमस्कार किसान भाइयों। आज हमारा केंचुआ पैक होके जा रहा है सिद्धांत गोदारा जी के यहाँ, जिनका गांव खेवाली है, तहसील औडा, ज़िला सिरसा, हरियाणा। ये अपने किन्नू के बाग के अंदर वर्मी कंपोस्ट यूनिट स्थापित कर रहे हैं और आप देख सकते हैं कि केंचुआ बहुत ही अच्छी हालत में है। बहुत मोटा ताज़ा केंचुआ है और केंचुए के अंदर और सारे पिट के अंदर काफ़ी सारे अंडे आप देख सकते हैं। और अगर आपको चाहिए केंचुआ तो आप मेरे से संपर्क कर सकते हैं। थैंक यू।